नमस्कार दोस्तों। आज हम बनाने वाले हैं स्पेशल चीज। तो देखिए क्या बना रहे हैं। इसमें है क्या है मालूम है आप लोग को? मटन पाया, खस्सी का पाँव बोला जाता है। तो देखिए खस्सी का पाँव है, किस तरह खस्सी का पाँव है, हम मार्केट से लाए हैं खरीद करके। तो फर्स्ट इसको अब हम क्या करेंगे, चाकू को जो है जो शार्प कर लेंगे, रेती से चोक कर लेंगे। इसमें जो गंदगी उनकी रहता है सब खत्म हो जाएगा। इस तरह से साफ कर लेंगे और उसके बाद हम इसको पानी में धो लेंगे दोस्तों। उसके बाद धोने के बाद क्या करना है, इसको बॉल को यहाँ पर रखना है और इसमें देखिए साफ करने का तरीका, यहाँ पर जो रहता है वो बाल रहता है दोस्तों। तो बाल को क्या करना है, हमको थोड़ा ध्यान से देखना है और इस तरह देखिए खोखोरना है इसको। देखिए बाल जो है काला वाला वो निकल जाएगा। हल्का चाकू से इस तरह से करेंगे। ये बहुत ज़्यादा प्रोटीन है इसमें, पेशेंट का घर में सबको खाना चाहिए। देखिए इस तरह से इसको काट करके निकाल लिया जाता है। बाल को बढ़िया बहुत अच्छा तरह से ध्यान से थोड़ा साफ सुथरा किया जाता है। इसको भी घसना पड़ता है। तो ये कंप्लीट हो गया, देखिए कितना साफ। इसके बाद फिर दूसरा लेना है, दूसरा भी इसी तरह अपना देख करके आंख से, देखिए गिरता है कितना। दूसरा भी इसी तरह अपना देख करके करना है दोस्तों। तो चलिए मैं देखिए कितना सुंदर पाँव है, मटन पाया। कितना अच्छा लग रहा है मटन पाया। देखिए मटन पाया, यही है मटन पाया दोस्तों। पाँव, खस्सी का पाँव, खस्सी का पंजा बोला जाता है इसको। खस्सी का पंजा है ये दोस्तों। तो हम क्लीन कर लिया है, देखिए साफ करके, और कितना अच्छा लग रहा है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है मटन का पाँव। और प्याज भी काट करके रेडी कर लिए हैं। तो चलिए अभी देखिए, अब मेरा तेल गरम हो रहा है। तेल गरम हो रहा है, सरसों का तेल है। तो इसमें अब हम जीरा देंगे। जीरा का फोरन दे रहे हैं। देखिए जीरा का फोरन पड़ेगा। उसके बाद सूखा मिर्चाई का देंगे, सूखा हुआ मिर्चा लाल वाला जो आता है ये वाला 4-5 दे देंगे। और उसके बाद तेज पत्ता देंगे तोड़ करके। ये तेज पत्ता आता है, बिरयानी पत्ता। उसके बाद में छुन्नी से थोड़ा इसको लारेंगे। इस तरह लारने के बाद जब देखेंगे जीरा पक गया है, अभी नहीं पका है, थोड़ा और टाइम लगेगा। तो जीरा भी हो चुका है दोस्तों। देखिए एकदम पूरा लाल हो गया। तो इसमें क्या है, हम देंगे थोड़ा प्याज डालेंगे। देखिए ये वाला प्याज है। और प्याज डालने के बाद थोड़ा प्याज को ब्राउन होने देंगे, थोड़ा भूनेंगे इसको प्याज को। प्याज डाल लेते हैं। उसके बाद प्याज को इस तरह चलाया जाता है। देखिए इस तरह आपको चलाना है प्याज को। इस तरह जो चलाने के बाद अब इसको वेट करना है 2-4-5 मिनट तक, जब तक ये ब्राउन कलर नहीं हो जाए। तो हम भूनते हैं इसको और वेट करते हैं ब्राउन कलर होने तक। तो देखिए अब इसको हम प्याज के साथ देंगे। ये
मटन पाया है दोस्तों। देखिए कितना सुंदर से आप क्लीन करके मैं कितना अच्छा कर दिया हूँ। तो देखिए आप कितना अच्छा लग रहा है। तो इसमें अब देंगे हम, देखिए प्याज दे दिए हैं, तो उसके साथ प्याज के साथ मैं अब इसको डाल रहा हूँ। देखिए मटन का पाँव, पाया बोला जाता है, पंजा जो गोर होते गोर सब, इसको डालने के बाद अब दोनों प्याज और इसके साथ मिलाया जाएगा, अच्छा तरह से भुना जाएगा। तो डाल दिया हूँ। तो देखिए इसको ऐसा पकड़ करके इस तरह भूनेंगे, पहले में चलाएंगे। और प्याज और जो पाव है इसका तो दोनों अच्छा तरह से मिक्स होना तेल में, साथ ही साथ भुना जाता है। इसको बनाने का तरीका यही है। थोड़ा मेहनत लगता है दोस्तों। देखिए कितना अच्छा लग रहा है कलर। तो भूनता हूँ, इसको बताता हूँ। आप लोग भी ऐसा रेसिपी ट्राई कीजिएगा और घर में बच्चा लोग को बना के खिलाइए, बुजुर्ग लोग को बना के खिलाइए। और अच्छा लगता है। थोड़ा देर के लिए अब इसको क्या करेंगे, ढक देंगे। तो थोड़ा देर के लिए अब इसको हम क्या करेंगे, देखिए लाने के बाद इसको हम थोड़ा देर के लिए ढक देंगे। इसको ढक दिए हैं। तो थोड़ा देर हम भूनने के बाद देखिए कलर किस तरह आया है। देखिए कलर इसका किस तरह है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा लहसुन देंगे और थोड़ा मसाला जो है स्पाइसी थोड़ा बढ़ाएंगे। अब देखिए इसमें हम मसाला देने का काम करेंगे। तो पहले हम क्या देंगे, इसमें लहसुन देंगे, लहसुन पेस्ट, लहसुन अदरक पेस्ट। देखिए लहसुन अदरक पेस्ट किस तरह हम लोग घर में रखते हैं पीस करके। ये देंगे 2 चम्मच, स्वाद अनुसार 2 चम्मच पड़ेगा। उसके बाद देंगे हल्दी थोड़ा। देखिए हल्दी स्वाद अनुसार हल्दी देंगे। उसके बाद स्वाद अनुसार चिल्ली पाउडर देंगे। देखिए चिल्ली पाउडर दे रहे हैं स्वाद अनुसार। उसके बाद देंगे मरीच, पिसा हुआ मरीच। देखिए मरीच स्वाद अनुसार। उसके बाद देंगे मटन मसाला 1 चम्मच। उसके बाद थोड़ा देंगे कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ा सा। अब उसको देने के बाद हम थोड़ा देर और उसके बाद थोड़ा धनिया पाउडर देंगे 1 चम्मच धनिया पाउडर। और उसके बाद थोड़ा कस्तूरी मेथी पत्ता ये भी दे दीजिए, कस्तूरी मेथी पत्ता। उसके बाद थोड़ा जीरा पाउडर देंगे, जीरा पाउडर। उसके बाद क्या करना है, इसको मिलाना है। देखिए इस तरह, जैसे मसाला थोड़ा भुजा जाए। देखिए इस तरह है। मसाला भुजा जाने के बाद इसमें हम थोड़ा हल्का पानी दे देंगे। और अगर मिलाना चाहते हैं आप लोग दाल, तो दाल भी मिला सकते हैं। बिहारी पंजाबी स्टाइल, महाराष्ट्र स्टाइल में बनता है, तो दाल भी मिला सकते हैं इसमें। रहर का दाल भी मिल सकता है, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। रहरी का दाल जो मिला करके बनाएंगे तो देखिए मसाला तो मिला दिए हैं। अब इसको थोड़ी देर के लिए हम भूनने के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद स्वाद अनुसार अपना नमक जो है, नमक वो दे सकते हैं। देखिए इस तरह छीट के देने से क्या होता है, आपको मालूम पड़ेगा कि हाँ हमारा पूरा जगह में
नमक पड़ गया तो समझिए कि हाँ नमक ज़्यादा है और कम बेस नहीं होगा। देखिए हमारा नमक ठीक ठाक गया है। तो अब इसको क्या करेंगे, थोड़ा और फिर से इसको मिला देते हैं। मिलाने के बाद थोड़ा देर वेट करेंगे मसाला भूनने के लिए। आप देखिए गमक आएगा, बहुत अच्छा स्वादिष्ट। आप लोग इस तरह ट्राई कीजिए, मस्त लगेगा घर में। तो थोड़ा देर वेट करते हैं हम इसको।